नमस्कार। आरोग्य होम्योपैथी क्लिनिक से मैं डॉक्टर गोपाल आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल होम्योयोगी में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे स्नोरिंग यानी खर्राटे के बारे में। खर्राटे से लगभग प्रत्येक घर में कोई ना कोई व्यक्ति जरूर परेशान होता है। और व्यक्ति तो क्या परेशान होता है, जो व्यक्ति खर्राटे की बीमारी से पीड़ित होता है वो तो चैन की नींद सोता है, किंतु उसके खर्राटों के कारण दूसरे लोग नहीं सो पाते। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम खर्राटों के बारे में बताएंगे कि खर्राटे क्यों आते हैं, उसके पीछे क्या क्या कारण हो सकते हैं और किस तरह से इन्हें दूर किया जा सकता है। दोस्तों, खर्राटों का जो मुख्य कारण होता है वो ये होता है कि जब व्यक्ति सोते समय जो सांस लेता है उसमें यदि किसी भी प्रकार की रुकावट पैदा होती है तो यह सांस के टकराने से कंपन पैदा होता है, जिसके कारण जो खर्राटों के रूप में बाहर निकलता है। जैसे जो हमारी छोटी जीभ जो पीछे की तरफ उल्टी लटकी हुई होती है, यदि उसमें किसी कारण से सूजन आ जाती है या किसी कारण से सांस लेते समय उसमें टकराहट होती है और कंपन उत्पन्न होता है तो खर्राटे की आवाज निकलती है। इसके अलावा यदि गले या जीभ जो है पीछे की तरफ लटक जाए या गले की मांसपेशियां ढीली होकर लटक जाए और सांस लेते समय उससे टकराती हुई सांस जाए तो कंपन के कारण खर्राटे की आवाज आएगी। तो ऐसे क्या क्या कारण हो सकते हैं जिसमें इस प्रकार की स्थिति निर्मित होती है। तो दोस्तों, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन में जो मुख्य मुख्य कारण होते हैं उन सभी कारणों से खर्राटे पैदा होते हैं। जैसे कि देखा जाता है कि खर्राटे की जो समस्या है ऐसे लोगों में ज्यादा देखने में आती है जो सर्दी खांसी से परेशान होते हैं, क्योंकि जब रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन होता है या सर्दी का आक्रमण होता है तो कई सारे लोगों में टॉन्सिलाइटिस या एडेनाइट का बढ़ना या साइनस का जमना, इस प्रकार की समस्याएं पैदा हो जाती है जो खर्राटे का मुख्य कारण है। तो दोस्तों, खर्राटों के यदि कारणों की बात की जाए तो टॉन्सिल्स के इन्फेक्शन के कारण खर्राटों की आवाज आती है या एडेनाइट के बढ़ जाने के कारण खर्राटों की आवाज आती है। नाक में जो है नाक की हड्डी का टेढ़ा हो जाने के कारण या डेविएटेड नेजल सेप्टम के कारण या नेजल पॉलिप जो नाक में मांस की वृद्धि हो जाती है उनके कारण भी खर्राटों की आवाज पैदा होती है। इसके अलावा दोस्तों, कई लोग जब पीठ के बल सोते हैं तो उनमें क्या होता है कि उनकी जीभ जो होती है वो पीछे की तरफ हल्की सी पीछे की तरफ इंटर हो जाती है, मतलब ये समझ लीजिए कि अंदर की तरफ थोड़ा सा लटक जाती है। तो खुले मुंह से जब व्यक्ति सांस लेता है तो उस जीभ से टकराती हुई आवाज पैदा होती है, कंपन पैदा होता है, खर्राटे निकलते हैं। इसके अलावा कई सारे ऐसे कारण हैं जो खर्राटे पैदा करने में महत्वपूर्ण रोल प्ले करते हैं, जैसे धूम्रपान। जो व्यक्ति धूम्रपान अधिक करते हैं उनमें नाक की जो झिल्ली होती है उसमें सूजन पैदा हो जाती है, जलन होने लगती है। ये सूजन जो होती है ये भी खर्राटे की आवाज पैदा करती है। इसके अलावा अल्कोहल लेने वाले लोगों में या ऐसे सभी लोग जो किसी न किसी प्रकार की दिमाग पर असर करने वाली दवाओं का उपयोग करते हैं, जैसे नींद की गोलियां लेते हैं या तनाव दूर करने की गोलियां लेते हैं, ऐसे लोगों में जो मांसपेशियां होती है उनमें रिलैक्सेशन मेडिसिन जो होती है इस प्रकार से काम करती है कि मांसपेशी भी जो है रिलैक्स हो जाती है। तो गले की मांसपेशी भी रिलैक्स हो जाती है, थोड़ा सा ढीली होकर लटक जाती है और उसके परिणाम में जब सांस लेते हैं तो उस मांसपेशियों से टकरा के कंपन पैदा होता है और खर्राटों की आवाज आती है। दोस्तों, इसके अलावा मोटे व्यक्तियों में भी खर्राटों की समस्या बहुत अधिक पाई जाती है, क्योंकि मोटे व्यक्तियों में वसा बहुत अधिक जमा हो जाती है। वसा के कारण जो सांसों के जाने का मार्ग है वो थोड़ा छोटा हो जाता है, नैरो हो जाता है, तो उसके कारण भी जो है खर्राटे पैदा होते हैं। अब इन खर्राटों की बीमारियों से कैसे बचा जा सकता है, तो जैसे जो कारण मैंने आपको बताए हैं यदि इन कारणों को दूर कर दिया जाए तो खर्राटे की समस्या काफी हद तक जो है ठीक हो जाएगी। जैसे खर्राटे जो केवल सर्दियों के इन्फेक्शन के कारण या सर्दी अधिक पड़ने के कारण कुछ लोगों में जो है खर्राटे की समस्या उत्पन्न होती है, तो जैसे ही उनकी समस्या ठीक हो जाती है, उनके टॉन्सिलाइटिस की बीमारी ठीक हो जाती है या एडेनाइट्स ठीक हो जाते हैं या साइनस ठीक हो जाता है, नेजल पॉलिप ठीक हो जाता है, तो उनके खर्राटे की समस्या जो वो पूर्णतः ठीक हो जाती है। दूसरी बात, यदि आपको खर्राटे धूम्रपान के कारण आ रहे हैं, धूम्रपान के कारण आपकी नाक की झिल्ली में सूजन आ गई है, तो आप धूम्रपान यदि छोड़ देते हैं तो धीरे धीरे आपकी समस्या ठीक हो जाती है। अल्कोहल लेने वाले यदि अल्कोहल छोड़ देते हैं तो उनकी समस्या ठीक हो जाती है। इसके अलावा दोस्तों, कुछ लोग जो पीठ के बल सोते हैं उनको खर्राटे आते हैं, तो आप ऐसी कंडीशन में यदि किसी न किसी करवट पर सोएंगे तो आपके खर्राटे में आपको बहुत ज्यादा आराम मिलेगा, क्योंकि खर्राटों का मुख्य कारण जो है यदि हम पीठ के बल सोते हैं तो जीभ पीछे की तरफ थोड़ा सा लटक जाती है, जिसके कारण खर्राटे की आवाज आती है। तो यदि किसी एक करवट पर सो जाते हैं तो जीभ का पीछे की तरफ लटकना बंद हो जाता है, जीभ साइड में हो जाती है और जो सांस हम ले रहे हैं वो बिना किसी रुकावट के सीधे हमारे फेफड़े तक पहुंचती है, तो खर्राटे पैदा नहीं होते। दोस्तों, इसके अलावा खर्राटे दूर करने के लिए एक विशेष प्रकार का तकिया भी बनाया जा सकता है। जनरली जो घरों में तकिया इस्तेमाल होता है वो कुछ इस प्रकार का होता है कि जब हम तकियों पर सर रखकर सोते हैं तो हमारे सर के नीचे तो तकिया होता है, परंतु गर्दन के जो पीछे का भाग होता है ये वाला, इसके नीचे जो है कोई भी जगह नहीं होती और ये हवा में कुछ लटका सा रहता है। तो दोस्तों, ऐसे कंडीशन में जो गला होता है हमारा वो पीछे की ओर होता है और उसके कारण खर्राटे की आवाज पैदा होती है। तो आप एक विशेष प्रकार का तकिया बना सकते हैं जिसमें गर्दन के पीछे वाला भाग थोड़ा सा उठा हुआ हो
और उसके दोनों सिरे जो हो थोड़े से अंदर की तरफ हो। तो जो अंदर का सिरा है वो आपकी पीठ पर और सिर पर आ जाएगा, और जो उठा हुआ भाग है वो आपकी गर्दन के पीछे आ जाएगा। तो इस स्थिति में जब आप सोएंगे तो आपके मुंह से खर्राटे की आवाज नहीं आएगी। तो दोस्तों ये तो हुए जनरल मैनेजमेंट। अब यदि मेडिसिन की बात करें तो एलोपैथिक में इसका कोई भी ट्रीटमेंट मौजूद नहीं है, और खर्राटे को काफ़ी हद तक, वैसे तो एक ये जनरल बीमारी होती है, परंतु इसे काफ़ी हद तक दिल की बीमारियों से जोड़कर भी देखा जाने लगा है। यदि किसी व्यक्ति के दिल का आकार बड़ा होता है, उसे एरिथमिया की समस्या होती है, उसकी जो हार्ट बीट है वो सामान्य नहीं होती, तो ऐसी कंडीशन में भी खर्राटे आ सकते हैं। तो हमें एक इस एस्पेक्ट को भी देखना पड़ेगा। हमें ये भी देखना पड़ेगा कि हमारा कारण क्या है जिससे खर्राटे आ रहे हैं। यदि खर्राटे जनरल कारणों से आ रहा है जो मैंने बताए हैं, तो उन कारणों को दूर करके खर्राटे की बीमारी से ठीक हुआ जा सकता है। यदि किसी मेडिकल कारण से आ रहा है तो दोस्तों आपको उसका ट्रीटमेंट करवाना चाहिए। एलोपैथिक मोड में खर्राटे दूर करने की कोई दवा नहीं है, परंतु होम्योपैथी में देखें तो काफ़ी सारी दवाएं ऐसी है जो खर्राटे में बहुत अच्छा आराम देती है। जैसे खर्राटों को दूर करने की मुख्य दवा की बात करूं तो लेमना माइनोरा बहुत ही अच्छी दवा है। लेमना माइनोरा 30 पोटेंसी में या मदर टिंचर में यदि आप लेंगे तो आपके खर्राटे में आपको काफ़ी आराम देखने को मिलेगा, क्योंकि खर्राटों के जो मुख्य सबसे अधिक कारण होते हैं उन पर लेमना माइनोरा बहुत अच्छा असर करती है। या नेजल पॉलिप के लिए या साइनस के लिए या एडेनाइट्स बढ़ने के लिए बहुत अच्छी दवा है। इसलिए नेजल जो खर्राटे की बीमारी है उसमें लेमना माइनोरा का बहुत अच्छा उपयोग है। इसके अलावा दोस्तों पल्सीटिला भी एक बहुत अच्छी दवा है खर्राटे दूर करने के लिए। होम्योपैथी में देखा जाए तो कालीबाई क्रोमियम भी बहुत अच्छी दवा है खर्राटे दूर करने के लिए। इसके अलावा दोस्तों एक ऐसा पेटेंट मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं जिसका आप यदि कुछ दिनों तक इस्तेमाल करते हैं तो आपको अपने खर्राटों की बीमारी में बहुत ही अविश्वसनीय रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। बहुत आसानी से ये आपके खर्राटे की बीमारी को बहुत हद तक कम कर देगी या पूरी ठीक कर देगी। तो दोस्तों ये जो दवाई मैं आपको बताने वाला हूँ ये है होम्योपैथी की गंगा ज्ञान कंपनी की स्नोरिंग। ये स्नोरिंग प्रोडक्ट आप यहाँ पर देख रहे हैं वीडियो में, इसे G24 के नाम से जाना जाता है। दोस्तों ये दवा जब हमने अपने कुछ पेशेंटों को दी है, इतने अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं कि उन लोगों के खर्राटे मात्र 15 दिन में या 1 महीने में उनकी आवृत्ति बहुत अधिक हद तक कम हो गई, और कुछ लोगों के तो खर्राटे पूरे एकदम से ही ठीक हो गए हैं। दोस्तों यदि इसकी बात की जाए कंटेंट की तो इसमें लेमना माइनोरा मदर टिंचर में मिला हुआ है, पल्सीटिला दवा मदर टिंचर में मिली हुई है। इसके अलावा इसमें एक और दवा मिली है ओपियम 30 पोटेंसी में। ये तीनों कंटेंट इसमें 2.5% मतलब 2.5% मिले हुए। और इसको जो लेने का तरीका है दोस्तों 20-20 बूंद आपको दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम इसे आधा कप गुनगुने पानी के साथ या नॉर्मल पानी के साथ भी आप ले सकते हैं। ये दवा खर्राटों के केसेस में बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली, मुझे अभी तक अपनी प्रैक्टिस में ऐसा लगा है कि इसका बहुत अच्छा प्रभाव देखने को मिलता है। इसके साथ हम अपनी जो रेगुलर मेडिसिन से वो यूज़ करते हैं, थोड़ी सी पेशेंट की हिस्ट्री लेने के साथ हमें जो लगता है कि ये मेडिसिन इसके लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक है वो यूज़ करते हैं, और पेशेंट जो है लगभग उसके खर्राटों में बहुत हद तक आराम आ जाता है या पूरी तरह से ठीक हो जाते हैं। दोस्तों आप नज़दीक के किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर से ये दवाई ले सकते हैं। स्नोरिंग नाम से गंगा ज्ञान कंपनी की G24 नाम से मिलती है। आप किसी भी होम्योपैथिक डॉक्टर से या होम्योपैथिक डिस्पेंसरी से ले सकते हैं। कंपनी अभी नहीं है तो कई सारे लोग इसके प्रोडक्ट नहीं रखते हैं, तो यदि आपको अपने आसपास इसके प्रोडक्ट नहीं मिले तो आप ये हमसे भी मंगा सकते हैं। आप यहाँ पर यूट्यूब में कमेंट बॉक्स में यदि आपको आवश्यकता हो तो आप बताइए, हम आप तक इसे पहुंचाने की कोशिश करेंगे। दोस्तों इसका प्राइस जो है वो 125 रुपये 30 ml दवा का। इसे 20-20 बूंद दिन में 3 बार लेते हैं, 20 बूंद सुबह दोपहर और शाम, तो लगभग 15-20 दिनों तक ये दवा चलती है। दोस्तों 15-20 दिनों में ही आपको बहुत ज़्यादा अंतर अपने खर्राटों में देखने को मिल जाएगा। 125 रुपये इसका प्राइस है, और यदि आप बुलाना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट में लिख सकते हैं। हम आपको कोरियर के माध्यम से ये दवा पहुंचा सकते हैं, जिसके लिए आपको कोरियर का चार्ज और देना पड़ेगा। कोशिश कीजिए कि आपके नज़दीक के होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर मिल जाए। यदि मिल जाती है तो अच्छी बात है, वहाँ से लेकर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, और यदि नहीं मिलती है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। परंतु आप विश्वास मानिएगा, आपके खर्राटे में बहुत अच्छा असर आपको इस दवा को देखने को मिलेगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो यदि पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि इसी तरह हमारे जो दूसरे वीडियो हैं उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहें। आप सबने अपना अमूल्य समय हमें दिया, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।